सो गाइज वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जाने वाला हूँ 40,000 के अंदर पीसी बिल्ड, जिसकी मदद से आप यहाँ पर को गेमिंग प्लस एडिटिंग जो है वो आप इजीली कर पाएंगे। सो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बात करें हमारे सबसे पहले कंपोनेंट के ऊपर। जो हमारा सबसे पहला कंपोनेंट आता है वो आता है यहाँ पर को सीपीयू। और सीपीयू में मैंने यहाँ पर को यूज़ किया है, मैं यहाँ पर को आपको साइड में दिखाते भी रहूँगा। ये मैंने अमेजोन खोला हुआ है, आप यहाँ पर को प्राइस कंपेयर कर सकते हैं। जो प्राइस है वो यहाँ पर को फिक्स नहीं रहेगा, आप यहाँ पर को अपने जो मैंने लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पर से जाके चेक कर सकते हैं। मैंने बेसिकली जो है अमेजोन के लिंक दिए हुए होंगे, आप यहाँ पर को एमडी कंप्यूटर से भी आप यहाँ पर को कंपेयर कर सकते हैं और आप पता कर सकते हैं कि आपको क्या क्या डिफरेंस मिल रहा है प्राइस में। तो सबसे पहले जो मैंने कंपोनेंट यूज़ किया हुआ है वो यहाँ पर को Ryzen 2600 है। और ये जो प्रोसेसर है इसमें यहाँ पर आपको 6 कोर्स और 12 थ्रेड्स मिल जाते हैं, जो कि आपके यहाँ पर गेमिंग और एडिटिंग इजीली करवा देंगे। आपकी बेसिक्स ही आपकी यहाँ पर गेमिंग 1080p पे हो जाएगी, जिसमें आपको 60 FPS आसानी से मिल जाएंगे। और बाकी आपकी एडिटिंग जो है वो 1080p की ही आपको यहाँ पर एडिटिंग मिल जाएगी। और जो नॉर्मल सी 4K एडिटिंग होगी वो आपकी यहाँ पर हो जाएगी। और बाकी बात करें यहाँ पर को इस प्रोसेसर में जो मदरबोर्ड है वो आपकी सारी की सारी कंपेटेबल है। AMD की जितनी भी आती है 300, 400, 500 सीरीज़ की, आप कोई भी मदरबोर्ड पे आप यहाँ पर को इस प्रोसेसर को यूज़ कर सकते हैं। और ये जो प्रोसेसर है वो AM4 सॉकेट बेस्ड आपका प्रोसेसर है। और इसकी जो प्राइसिंग है वो अभी अमेजोन पे चल रही है 11,000 रुपीज़। आपको अगर आप ऑफलाइन मार्केट या फिर एमडी कंप्यूटर्स पे देखोगे तो आपको ये इजीली 10,000 रुपीज़ तक का मिल जाएगा, या 10,500 रुपीज़ तक आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ऑफलाइन प्राइस जो है वो आपकी यहाँ पर ऑनलाइन से मेरे हिसाब से कम ही रहेगी। आप नेहरू प्लेस या फिर अगर आप दिल्ली के आसपास रहते हैं तो नेहरू प्लेस जाके, या फिर आप अगर कहीं भी आपके जो लोकल स्टोर्स है आप वहाँ पर जाके एक बार प्राइस कंपेयर कर लीजिएगा ऑनलाइन और ऑफलाइन से, क्या पता आपको यहाँ पर अच्छी डील देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है, अगर आप चाहते हैं कि मैं जो है वो अपना CPU ओवरक्लॉक कर लूँगा, तो आप जो है 1600 की तरफ भी जा सकते हैं। उसमें और इसमें आपका यहाँ पर 2,000 रुपीज़ का गैप है, और 2,000 रुपीज़ के अंदर आप एक SSD ले सकते हैं, जिसकी मदद से आपको और भी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाएगी। तो 1600 AMD Ryzen 1600 की बात कर रहा हूँ, AMD Ryzen 1600 और AMD Ryzen 5 2600 जो कि मैंने आपको रिकमेंड किया हुआ है, उसमें आपको यहाँ पर 2,000 रुपीज़ का गैप मिल जाएगा। तो आप जो है उसे भी ऑप्ट कर सकते हैं अगर आपको ओवरक्लॉकिंग आती है। अगर आपको यहाँ पर इतनी टेक्निकल नॉलेज नहीं है, आप ओवरक्लॉक नहीं कर सकते, तो आप डायरेक्टली इस प्रोसेसर के ऊपर जा सकते हैं, जो कि यहाँ पर AMD Ryzen 5 2600 है। बात करें हमारे अगले कंपोनेंट के ऊपर, तो अगला जो कंपोनेंट आता है वो आता है यहाँ पर को GPU मैंने जो यूज़ किया हुआ है वो है यहाँ पर को 1650। और इसके जो है वो बहुत सारे वेरिएंट आते हैं, जोटेक का आता है, गैलेक्स का आता है, और आपका गीगाबाइट का आता है, और MSI का आता है। तो अभी जो है इसकी प्राइसिंग जो है 12,000 13,000 रुपीज़ के अंदर अमेजोन पे देखने को मिल जाती है। अभी जो इसका गैलेक्स वाला वेरिएंट है वो आपको 11,000 रुपीज़ का अमेजोन पे मिल रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ, और आपकी स्क्रीन पे भी मैं आपको दिखा दूंगा कि अभी जो प्राइसिंग है स्क्रीनशॉट लेके वो कितनी चल रही है। तो 11,500 रुपीज़ का यहाँ पर को गैलेक्स का 1650 आपको देखने को मिल जाता है। 1650 जो GPU है वो काफ़ी अच्छा आप यहाँ पर को बोल सकते हैं 570 के बराबर आप बोल सकते हैं। 570 का एक कंपटीटर है ये, और जो इसकी पावर कंजम्पशन है वो भी बहुत ज़्यादा कम है। तो अगर आपके यहाँ पर को लाइट जो है वो दिक्कत करती है, और अगर आप UPS पे ज़्यादा चलाते हो या इन्वर्टर पे चलाते हो, तो आपको ये बहुत ज़्यादा जो ग्राफिक कार्ड है वो बहुत ज़्यादा मदद देने वाला है। और जो आउटपुट देता है ये ग्राफिक कार्ड वो बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है। इस ग्राफिक कार्ड में आपको आसानी से 60 FPS मिल जाएंगे, और इसके जितने भी वेरिएंट्स हैं आप यहाँ पर को उन सारे वेरिएंट्स में ओवरक्लॉक कर सकते हैं, ईजिली ओवरक्लॉक कर सकते हैं। और ये बेंचमार्क भी जो इसके बहुत अच्छे हैं, तो आप इसके रिव्यूज़ पढ़ के एक बार देख सकते हैं कि आपको कौन सा वाला लेना चाहिए। और बाकी जो इसकी VRM है वो आपको यहाँ पर 4 GB की देखने को मिल जाती है। तो अगर आप अपने Ryzen 5 2600 या 1600 में ये पेयर करेंगे तो आपको जो है परफॉर्मेंस वो बहुत अच्छी देखने को मिल जाएगी। तो जो अगला कंपोनेंट है वो आता है यहाँ पर को मदरबोर्ड। और जो मदरबोर्ड मैंने यहाँ पर को चूज़ की है वो यहाँ MSI का B450M Pro VHD, यहाँ पर को आपको 6,000 रुपीज़ या 6,500 रुपीज़ तक का मिल जाएगा। अमेजोन पर अभी इसकी प्राइसिंग 7,000 रुपीज़ चल रही है। AMD कंप्यूटर या फिर आप ऑफलाइन मार्केट पे जाओगे तो आपको यहाँ पर 6,000 रुपीज़ का इजीली मिल जाएगा। आप एक बार कंपेयर कर लीजिए, थोड़ी रिसर्च आप कर लीजिएगा, उसके बाद आप तो जो प्राइसिंग में है वो आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। अगर आप एक बार ऑफलाइन और ऑनलाइन में आप एक बार कंपेयर कर लेंगे। MD कंप्यूटर्स जो है उस पर भी आपको बहुत अच्छा यहाँ पर डिस्काउंट और बहुत अच्छे प्राइसेस मिल जाते हैं, तो आप वहाँ पर से जाके भी बाई कर सकते हैं। बाकी अमेजोन के मैंने लिंक नीचे दिए हुए हैं, आप वहाँ पर से जाके भी चेक कर सकते हैं कि प्राइसिंग क्या चल रही है। तो ये जो मदरबोर्ड है ये काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है, 8GB मदरबोर्ड नहीं है, नॉर्मल मदरबोर्ड
बोर्ड है, और AM4 सॉकेट्स के जो CPU रहते हैं वो आपको सपोर्ट करता है। और आपके जो ग्राफिक कार्ड है DDR5 वाला जो मैंने 1650 बताया इससे पहले, वो भी आपका यहाँ पर ईजिली इसमें कनेक्ट हो जाएगा। और राइजन के जो 3rd जनरेशन के प्रोसेसर हैं वो यहाँ पर इसमें सपोर्टेबल हैं, तो आप जो है राइजन के 3rd जनरेशन के प्रोसेसर में पेयर कर सकते हैं और इजीली अपना जो PC बिल्ड है वो कर सकते हैं। सो बात करें अब हमारे अगले कंपोनेंट के ऊपर, जो कि आता है यहाँ पर को रैम। और रैम मैंने यहाँ पर यूज़ की है Corsair Vengeance LPX, जो कि यहाँ पर को 26,000 मेगाहर्ट्ज़ पे यहाँ पर को क्लॉक्ड है, और आपको यहाँ पर को इसे ओवरक्लॉक कर सकते हैं रैम को। अगर आप बायोस पे जाए तो आप यहाँ पर से इसे ओवरक्लॉक कर सकते हैं। अगर आपको थोड़े से ज़्यादा FPS चाहिए तो आप यहाँ पर को इसे ईजिली ओवरक्लॉक कर सकते हैं। और ये 8 GB यहाँ पर को 8 GB की स्टिक है। अगर आप चाहें, अगर आपका बजट थोड़ा सा बढ़ रहा है 40,000 से, तो आप जो है इसमें रैम बढ़ा सकते हैं। 8+8 GB की 2 स्टिक्स लगा सकते हैं 24 मेगाहर्ट्ज़ की। और प्राइसिंग की बात करें तो प्राइसिंग जो है इसकी वो यहाँ पर अभी चल रही है 3,500 रुपीज़, और आपको ये इजीली ऑफलाइन मार्केट में 2,800 या फिर 3,000 रुपीज़ की मिल जाएगी। और MD कंप्यूटर्स पे यहाँ पर इसकी प्राइसिंग 3,000 रुपीज़ तक आपको देखने को मिल जाएगी इजीली। तो जो रैम है, इसके रैम के बाहर से आपको यहाँ पर को जो हीट सिंक की कोटिंग दी हुई है, हीट सिंक दी हुई है, उसकी मदद से आपको ये ज़्यादा हीट नहीं होगी और आप इजीली जो है वो देर तक गेम अपने खेल सकते हैं और आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। अब बात करें हमारे अगले कंपोनेंट के ऊपर, जो अगला कंपोनेंट आता है वो आता है यहाँ पर स्टोरेज। और स्टोरेज में हमने यहाँ पर यूज़ की हुई है हार्ड ड्राइव। आप यहाँ पर SSD भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको स्टोरेज ज़्यादा चाहिए नहीं, अगर आपको लिमिटेड स्टोरेज चाहिए और आपको बजट भी आपका कम है तो आप यहाँ पर SSD यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आप यहाँ पर 480 GB की SSD या फिर 1 TB की SSD लगा सकते हैं अपने उसमें, और या फिर आप 240 GB या 500 GB की SSD लगा के और आप यहाँ पर 1 TB की हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं। जो हार्ड ड्राइव मैंने यहाँ पर यूज़ की हुई है वो यहाँ पर WD की ब्लू 1 TB की हार्ड ड्राइव है, और ये मैंने यहाँ पर इसमें पेयर की हुई है। नहीं तो आप यहाँ पर अपनी SSD भी यूज़ कर सकते हैं। ये जो इसकी प्राइसिंग है वो यहाँ पर 3,499 रुपीज़ की यहाँ पर अमेजोन पे देखने को मिल रही है। आप जो है इसे ऑफलाइन मार्केट में इजीली 3,000 रुपीज़ या 2,800 रुपीज़ तक आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी अगर आप चाहें तो यहाँ पर 4,000 रुपीज़ तक आप यहाँ पर को ईजिली SSD ले सकते हैं 500 GB तक का। वो आपकी इससे बहुत ज़्यादा मेरे हिसाब से 30% या उससे ज़्यादा 50% आप यहाँ पर को डिफरेंस सोच सकते हो SSD और SSD में, आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। सो बात करें हमारे अगले कंपोनेंट के ऊपर, जो अगला कंपोनेंट आता है वो आता है यहाँ पर को पावर सप्लाई। और पावर सप्लाई जो मैंने यहाँ पर को यूज़ की हुई है वो की हुई है 550 वॉट्स की। तो जो आपके जितने भी मैंने कंपोनेंट्स बताए हैं उन सारों को इजीली सपोर्ट कर लेगी। नहीं तो अगर आपको थोड़ा सा बजट आपको यहाँ पर को कम करना है और आपको अगर चाहे तो रैम या SSD में अपग्रेड करना है तो आप यहाँ पर 450 वॉट्स की Corsair की एक और पावर सप्लाई आती है, तो आप उसे बाय कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पर इस पावर सप्लाई को यूज़ करोगे तो आपको बिल्कुल भी कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। जैसे शट डाउन जो रहते हैं कंप्यूटर में, अचानक से शट डाउन रहते हैं या फिर कुछ भी दिक्कत होती है आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप यहाँ पर 550 वॉट्स की इस PC बिल्ड में आप जो है 550 वॉट की ही पावर सप्लाई लगाइएगा। उसके बाद अगर हम बात करें अगले कंपोनेंट्स के ऊपर, जो लास्ट कंपोनेंट है और ये है हमारा कैबिनेट, जो कि आता है एंट eSport। और इसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ पर जाके चेक कर सकते हैं। आपको 2,500 रुपीज़ या 2,800 रुपीज़ के अंदर इसका फ्लक्चुएट करता है। अमेजोन पे अभी इसका 2649 रुपीज़ चल रहा है और आप इसे बाय कर सकते हैं वहाँ पर से जाके। नहीं तो अगर आप इसे MD कंप्यूटर्स या फिर आप ऑफलाइन मार्केट से लोगे तो आपको ये और भी सस्ता मिल जाएगा, तो आप जो है इसे बाय कर सकते हैं। और भी कैबिनेट आते हैं यहाँ पर को 3,000 के अंदर आप यहाँ पर को चेक कर सकते हैं अमेजोन पे और आप उसे बाय कर सकते हैं। सो अभी तक का जितना भी हमारा जो मैंने कंपोनेंट्स बताए हैं वो यहाँ पर को 40,000 रुपीज़ के अंदर मिल रहे हैं। अमेजोन पे ही 40,000 रुपीज़ के मिल रहे हैं। अगर आप ऑफलाइन मार्केट पे चले जाओगे तो मेरे हिसाब से यही कंप्यूटर आपको 35,000 रुपीज़ तक का आपका बन जाएगा, और बाकी आप 5,000 या फिर 7,000 रुपीज़ तक आप यहाँ पर ये जो मॉनिटर मैं यूज़ कर रहा हूँ 7,000 का, आप यहाँ पर इसे यूज़ कर सकते हैं, जो कि LG का है 22MP68VQ बेस्ट मॉनिटर मैं आपको बोलूँगा इसको। और बाकी आपके जो रहते हैं पार्ट्स ये जैसे कीबोर्ड और माउस आप यहाँ पर उसे बाद में परचेज कर सकते हैं, या फिर आप 1,000 रुपीज़ का आपको यहाँ पर कोई जो कीबोर्ड है मिल जाएगा और आपका 400 to 500 रुपीज़ का माउस मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं तो और भी अच्छा माउस यहाँ पर खरीद सकते हैं, तो आपका कंप्लीट जो PC बन जाएगा, जो कंप्लीट आपका बोलेंगे जो कंप्लीट सेटअप है वो आपका 45,000 रुपीज़ के अंदर कंप्लीट बन जाएगा। और बात करूँ मैं जो मैंने अभी यहाँ पर कोई कंप्लीट PC बिल्ड बताया है, अगर आप इसके बेंचमार्क पे जाओगे तो आपको काफ़ी अच्छे बेंचमार्क मिल जाएंगे। और गेमिंग की बात करें तो गेमिंग आप यहाँ पर को AAA के टाइटल्स जो चाहो आप यहाँ पर को खेल सकते हो। और बाकी आपके 1080p में मेरे हिसाब से आपको यहाँ पर को 60+ FPS दे देगा, जो कि काफ़ी अच्छे हैं यहाँ पर को इस स्पेसिफिकेशन के हिसाब से और इस बजट के हिसाब से हैं।
तो अगर आपका बजट आप एक बजट गेमर हो और आपका बजट इतना ही है तो आप यहाँ पर को इसे बाय कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा है। और आपको स्टार्टिंग पे यहाँ पर को अगर आप चाहें तो इसमें अपग्रेड कर सकते हैं, जैसे आप चाहें तो अपना ग्राफिक कार्ड अपग्रेड कर सकते हैं। उसकी मदद से आपको, अगर आप गेमिंग पे जा रहे हो और आपको बजट की कोई दिक्कत नहीं है, तो आप यहाँ पर को ग्राफिक कार्ड जो है वो अपग्रेड कर सकते हो, तो उससे आपको बहुत अच्छी गेमिंग में FPS मिल जाएंगे। और बाकी अगर आपको ज़्यादा बजट में अगर आपको चाहिए, जैसे 60,000 या 70,000 के अंदर अगर आपको PC बिल्ड के ऊपर चाहिए, तो आप मुझे कमेंट कर लीजिएगा, मैं वहाँ पर से जाके पढ़ लूँगा और उसके बाद मैं एक और सेपरेट वीडियो बना लूँगा PC बिल्ड्स की, और आपको बता दूंगा कि 60,000 या 70,000 रुपीज़ के अंदर आपको कैसा PC बिल्ड करना चाहिए। सो गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।